Your father is attempting to reach you on your cellular device. Your father is attempting to reach you on your cellular device. सिंपली गाइज आपको पहले ये वाली रिंगटोन जो है डाउनलोड कर लेनी है। डाउनलोड कैसे कर सकते हो, आपको जो है हमारे वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन है उसमें चले जाना है और वहां पर जाने के बाद आपको जो है एक ब्लू कलर का जो लिंक है वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। तो सिंपली गाइज आप इस वाले लिंक पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप लिंक पर क्लिक करते हो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। एंड जैसे आपके सामने यहाँ पर पेज ओपन हो जाता है आपको जो है इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो ये रिंगटोन जो है आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगी। अभी बात आती है एंड सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर साउंड का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। आप यहाँ पर सर्च कर लीजिए रिंगटोन, तो आपके सामने जो रिंगटोन का ऑप्शन वो आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको डिफॉल्ट में जो है अपनी रिंगटोन सेट हो रही होगी जो कि आपके मोबाइल में। तो आपको करना क्या है कि आपको जो है यहाँ पर चूज फाइल पर चले जाना है और यहाँ पर से जो हमने डाउनलोड किया था रिंगटोन उसको आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। एंड आपको जो है यहाँ पर इसको सेट कर देना है। तो आपकी जो रिंगटोन है वो सेट